नमस्कार, मु वार्खा आज आपण आम चैनल स्वागत करुच्ची। आज आम आलोचना करबा किपरि ठंडा काश कफ घरोई उपचार रे भल कर परिबा। किंतु एबे जके जदि आपण आम चैनल को सब्सक्राइब करना ताहले सब्सक्राइब करनियंतु। भूलिबेनी बेल बटन क्लिक करिया को। बेल बटन क्लिक कले आपण नोटिफिकेशन पाई परिबे हमर अपकमिंग वीडियोज रा। एवं आपण जदि आम वीडियोस पसंद आछि ताहले लाइक कमेंट शेयर करिया को भूलिबेनी। तो चलंतु जानिबा किपरि आमे घरोई उपचार रे ठंडा काश और कफ भल कर परिबा। जेमिति हमर ऋतु चेंज हुए किंबा ऋतु बदले सेतबेले आम शरीर ऋतु सहित एक्वेंट हो न थाए, सेथिपाई कि आम इम्यून सिस्टम टिके कमजोर होता है एवं आमको ठंडा किंबा काश किंबा कफ होता है एवं आम स्वास्थ्य खराब होता है। सेथिपाई कि जदि आपको भल रहिबार अछि कि सुस्थ रहिबार अछि ताहाले आपण ए घरोई उपचार तक निश्चित अप्लाई करिवे। प्रथम जिनस होछि जदि आपणकर ठंडा रु बेक धरिछि ताहाले आपण गोटे कप गरम पानी नियंतु। सेथिरे गोटे छोट चामच लूण पकाइकी कुळुकुचा करंतु। कुळुकुचा कले आपणकर जदि तंटी धरिथिबो ताहाले सिए भल आइताय। एवं एही उपचारटा जदि आपण सकाळु उठिला परे एवं राति सोइबा आगुरु करूचंदी ताहाले 2 दिन रे आपणकर तंटी धरा भल आइथाय। नहले आपण पुदीना पत्र एवं गरम पानी रो व्यवहार रे मध्य आपणकर ठंडा काश कफ भल कर पारबे। गोटे आपण प्रथमे गोटे जगह रे हाथ मुठारे मुठाए पुदीना पत्र आणंतु। ताकू भल से गरम पानी रे सिझाई देबे। तापरे जेतेबेले से पानीटा भल से सिझी दिबो ताकू गुनगुना थिला बेले जदि आपण पिउचंती ताहाले आपणकर ठंडा भल आइथाए। एही उपचारटा जदि आपण दिन जाक भितरे 2 थर किंबा 3 थर करचंती ताहाले मध्य आपणकर स्वास्थ्य सुस्थ रहिताए एवं आपणकर ठंडा काश कफ भल आइथाए। नहले आपण गरम पानी रा बांफरे मध्य ठंडा भल कर परिबे। तापाई कि आपन को गोटे बड़ जगह रे पूरा पानी फुटेबा को अछि। जेतेबेले से पानीटा फुटी आसीबो ता बांफ को आपण मुह घोड़ाई गोटे टावेल ले नै परिबे। हेले आपनकर ठंडा एवं कफ भल आइथाए। नहले आपण पुदीना पत्रर तेल एवं नड़िया तेल व्यवहार करी मध्य आपणकर स्वास्थ्य भल कर परिबे। जदि आपनको पुदीना पत्रर तेल मिलुनी ताहाले आपण यूकलिप्टस तेल मध्य व्यवहार कर परिबे। एही दुईटा तेल को आपण मिसाई कि गोटे पेस्ट तैयारी करंतु। प्रथमे आपण पुदीना पत्र किंबा यूकलिप्टस तेल रे नड़िया तेल मिसाई कि गोटे पेस्ट तैयारी करिवे। ताकू जदि आपण छाती एवं बेकरे लगाई कि गोटे राति रहउचंती किंबा अधिकरु अधिका समय रखुचंती ताहाले आपणकर ठंडा एवं काश भल होइथाए। नहले आपण महू एवं रसुणर व्यवहार मध्य आपणकर ठंडा काश और कफ भल कर परिबे। तापई कि आपणकु 2टा कि 3टा रसुण कुला को भल से छेचिबार अछि। ताहाकू आपण गोटे बड़ चामच महूरे भिजाई कि रखिबे। ताकू किछि समय पर रखिला परे सेही महू पानीटा को आपण जदि पिउचंती ताहाले आपणकर ठंडा काश कफ भल होइथाए। एही उपचारटा आपण दिन जाक भितरे 2 थर करि परिबे। नहले आपण अदा पानी पी कि मध्य आपणकर ठंडा काश कफ भल कर परिबे। सेथिपाई कि आपण को गोटे अदा दरकार। 1 इंच अदा को भल से धोईकी आपण काटी देबे। ताकू गरम पानी रे सिझाई देबे। गरम पानी रे सिझाइला परे सेटा जेतेले गुनगुना पानी पर्यंत ठंडा ही आसीबो ताकू पी देबे। एही उपचारटा जदि आपण दिन जाक भितरे 2 थर किंबा 3 थर करचंती ताहाले आपणकर ठंडा काश कफ भल होइथाए। नहले आपण र हनी माने होचे कंचा महू। जेतेबेले महूटा फिल्टर होई न थाए ता पूर्व स्टेजटा को आमे र हनी कहूचे। जेतेबेले से कंचा महूटा को आपण गोटे बड़ चामच दिन रे 2 थर किंबा 3 थर नौचंती ताहाले मध्य आपणकर
थंडा काश कफ भल होता है। नहले आपण हर्बल टी व्यवहार करी मध्य निजर थंडा काश कफ भल करि परिबे। एही उपचारटा को हमें हिंदी रे काढ़ा बोली कहूचे। तापई कि आपण को गोटे बड़ कप पानी नबार अछि, ताकू भल से फुटाइबे। सेथिरे गोटे छोट अदा को भल से काटिकी पकाइबे। सेथिरे तापरे गोलमरीच गोटे छोट चामच, तापरे तुलसी 2टा कि 3टा पत्र, तापरे सेथिरे लवंग को छेची ता पाउडर ता पकई देबे। तापर सेटा जदि फुटी आसीबो सेतेबेले ताकू गोटे जगार छाणी देबे। छाणिला परे सेटा टिके जेमती ठंडा हो जिवो सेथिरे महू मिसाई कि आपण जदि दिन जाक भितरे 2 थर किंबा 3 थर पिउचंती ताहाले मध्य आपणकर ठंडा काश कफ भल होइथाय। एही उपचारटा आपण 3-4 दिन पर्यंत व्यवहार करि परिबे। नहले जते जके ठंडा ठीक हेनी सेते जके मध्य करि परिबे। नहले आपण पियाज और महू मिसाई मध्य आपण को ठंडा भल करि परिबे। सेथिपई कि आपण को गोटे बड़ पियाज नबाकू अछि। सेही पियाजटा को पूरा छोट छोट करके स्लाइस करी काटि देबे। सेही खंड तक जदि आपण महू रे भिजाई कि गोटे राति पर्यंत रखुचंती तापर दिन सखाळे सेही पियाज को जदि आपण खाली पेटरे खाइबे ताहाले मध्य आपणकर ठंडा भल होइथाय। एही उपचारटा आपण दिन जाक भितरे 2 थर किंबा 3 थर करि परिबे। तापरे आपणकर ठंडा काश कफ भल होइथाय। नहले आपण हळदी एवं क्षीरर उपचार रे मध्य आपणकर ठंडा काश कफ भल करि परिबे। सेथिपई कि आपण को गोटे ग्लास गरम क्षीर नबार अछि। सेथिरे गोटे छोट चामच हळदी मिसाई कि राति सोइबा आगुरु आपण को पीबार अछि। जदि आपण एटा 5 दिन किंबा 6 दिन पर्यंत करूचंती ताहाले मध्य आपणकर ठंडा काश और कफ भल होइथाय। तो आज आम जानिले कि कौन सब उपचार रही जदि आमको ठंडा काश कफ होइछि। सेथिपई कि एही उपचार मध्यरु कोनोसी भी गोटे आपण निज ऊपर अप्लाई करंतु। आपण को एक्सपीरियंस आम सहित कमेंट सेक्शन में शेयर करंतु एवं आपण कहंतु कि आपनकर कौन सब एक्सपीरियंस रहिला। तो आज पई एतिकी आपण को सहित पुणी देखा हबो। किंतु एबे जके जदि आपण आम चैनल को सब्सक्राइब करना हांती ताहले सब्सक्राइब कर नियंतु। भूलिबेनी बेल बटन ने क्लिक करिया को। बेल बटन ने क्लिक कले आपण नोटिफिकेशन पाई परिबे हमर अपकमिंग वीडियोज रा। एवं आपण को जदि आम वीडियोस पसंद आछि ताहले लाइक कमेंट और शेयर करिया को भूलिबेनी। जदि आम वीडियोस बेसी पसंद ताहले आपण हमकु फेसबुक इंस्टाग्राम एवं ट्विटर रे फॉलो मध्य करि परिबे। आपण को जदि अन्य कोनोसी प्रकार घरोई उपचार दरकार ताहले आपण आम डिस्क्रिप्शन निश्चित चेक करंतु। आम डिस्क्रिप्शन ने अन्य बहुत प्रकार घरोई उपचार लिंक्स रही। आपण को जोटा पसंद आपण सेटा जाइकी देखि परिबे। तो आज पे एतिकी रहुची। नमस्कार।